हेलो दोस्तों, आज हम नए वीडियो नए एक समस्या देखेंगे। वो है साउंड नहीं हो रहा है। तो साउंड नहीं हो रहा है तो अभी क्या करेगा। ये जो वीडियो बोर्ड का इनपुट है, जो मेन आईसी से ऑडियो आईसी पे जाता है, ऑडियो आईसी नहीं काम करेगा तो साउंड नहीं होगा। इसलिए हम क्या करेगा, अभी ऑडियो आईसी निकल के फेंक देंगे। फेंक देने के बाद भी साउंड होगा। कैसे होगा वो हम देखेगा अभी। ये देखो, मैंने ऑडियो आईसी निकल के फेंक दिया, फिर भी साउंड हो रहा है। की बात सुनकर बहुत दुख होता है। देखो, फिर भी साउंड हो रहा है। तुम्हारी शक्तियाँ खत्म हो गई तो क्या हुआ? देखो, हम तुम्हें अभी हमेशा अपने फिर भी साथ साउंड हो रहा है। रखेंगे। और क्या करेगा, तुमने हमारी वो जो बहुत सारी इच्छाएं मेन आईसी पूरी से की जो हैं। ऑडियो हम ऑडियो तुम्हें इनपुट अकेला निकलता नहीं है, छोड़ सकते। जो तुम हमेशा हमारे साथ टीवी ही के रहोगे। एवी कोड पे जाता ये है। वो सुनकर क्या करेगा, चटाई बहुत टीवी खुश के होती है एवी और कोड वे से दोनों एक तार हमेशा चटाई को अपने लेने के साथ बाद रखती हैं। तो वीडियो ऑडियो आईसी है ना, उसके पहले नंबर पिन पे जोड़ देंगे। जोड़ देने के बाद अभी वो कुछ साल पहले ही शादी हुई थी। जब वो दुल्हन बनकर ससुराल आई थी तो वीडियो कोड है ना, उसके इनपुट से एक तार लेंगे। लेने के बाद 45 आईसी है ना, उसके पहले नंबर पिन पे जोड़ देंगे। और रेजिस्टेंस है ना, और रेजिस्टेंस शॉर्ट करके जोड़ देंगे। वो अभी पसंद किया था। ऑडियो आईसी बाद निकल के फेंक देने के बाद भी साउंड हो रहा है। अभी जम्मू में देखिए एक बार जब दोस्तों, एक नई समस्या, में आया था, ऑडियो आईसी फेंक देने के बाद भी साउंड हो रहा है। उसी दिन एक आज मैंने अभी किया, बहुत अच्छा लगा उसकी काम करने के बाद। और गिन्नी गुलाबी रंग की साड़ी पहने अपने पापा की गाड़ी से उतर और नए वीडियो के लिए उसकी गाड़ी के पास सब्सक्राइब से जब निकली तो वो उसको देखता लाइक ही रह कीजिए। गया। गाड़ी से नए उतरकर वीडियो पाने के वो लिए उसके पीछे पीछे कॉलेज लाइक के कीजिए, गेट से शेयर अंदर कीजिए। ही चला गया, लेकिन अन्य लड़कियों की भीड़ में वो कहीं गायब हो गई।